सत्कारयोग शख्सियत विद्या दे दानी माता अवतार कौर जी जिन्हां नूं सत्कार नाल सारे बीजी कह के बुलांदे सन बीते दिन परमात्मा तों बख्शी स्वासां दी पूंजी नूं खर्चदे होए पंजां तत्तां विच लीन हो गए सन। उन्हां दे पुत्र अकै सिंह जो कि पंजाबी साहित्य विच इक वक्खरी पहचान रखदे हन उन्हां नूं कोई किस समझावे कि एहो जिहियां सत्कारत मावां लभियां नहीं लभदियां। उन्हां दे समूह परिवार वल्लों उन्हां दी आत्मिक शांति लई रखे गए पाठ दे भोग उन्हां दे ग्रह पिंड नथू बुरज तहसील पट्टी जिला तरनतारन विखे पाए गए। उपरंत कीर्तन ते श्रद्धांजलि समागम गुरुद्वारा गुरु नानक बाड़ी बुरज नथू के विखे करवाया गया जिस विच रागी सिंघां वल्लों विराग में कीर्तन कीता गया। इस मौके वड्डी गिनती विच लोक परिवार नाल दुख सांझा करन लई पहुंचे। Thank you.
ਮਾਲਕ ਜੁਗੋ ਜੁਗਤਾ ਕਾਲ ਧੰਨ ਧੰਨ ਸਾਹਿਬ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਆਪ ਜੀ ਹਜ਼ੂਰ ਸਰਬੱਤ ਸੰਤਾਂ ਤੋਂ ਅਰਦਾਸ ਬੇਨਤੀ ਤੋਂ ਗੋਲੀ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਰਾਣਾ ਰਾਵਣਾ ਕੋਲੈ ਰਾਂਝਣਾ ਤੋਂ ਫਕੀਰ ਵਾਰੀ ਆਪੋ ਆਪਣੇ ਕੋਲੇ ਨਾ ਮੰਦੇ ਭੇਜੇ ਮਾਂ ਬਾਪਾਂ ਅਨੁਸਾਰ ਆਦਿ ਤਰਕਾ ਦੇ ਸੇਵਕ ਮੇਰੇ ਅਵਤਾਰ ਤੋਂ ਜੀ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਗੁਜਰ ਪਹਿਲਾਂ ਆਗੇ ਕਰਨਾ ਪੰਜਾਬ ਰਾਜ ਹਨ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਆਤਮਾ ਸ਼ਾਂਤੀ ਵਾਸਤੇ ਗੁਰੂ ਦੀ ਕਲਿਆਣ ਵਾਸਤੇ ਭਲੇ ਵਾਸਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਤਥਾ ਸਾਰੇ ਹੀ ਪਰਿਵਾਰ ਵੱਲੋਂ ਧੁਰਕੀ ਬਾਣੀ ਆਈ ਤੇ ਸਵੇਰ ਸੁਣਾਈ ਸ੍ਰੀ ਅਖੰਡ ਪਾਠ ਸਾਹਿਬ ਰਹਿ ਕੇ ਆਰੰਭ ਕਰਾਏ ਸਨ ਸੰਪੂਰਨ ਧੂਪ ਪਏ ਹਨ ਉਪਰੰਤ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਆਦਿ ਹਜ਼ੂਰੀ ਵਿੱਚ ਖੁੱਲ੍ਹੇ ਪੰਡਾਲਾਂ ਵਿੱਚ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਆਦਿ ਹਜ਼ੂਰੀ ਵਿੱਚ ਕੱਲ੍ਹ ਗੁਰੂ ਮੈਂ ਕੀਰਤਨ ਪ੍ਰਧਾਨਾਂ ਗੁਰੂ ਕੀਰਤੀ ਰਾਜ ਧਿਆਨਾਂ ਦੇ ਨਾਮ ਅਨੁਸਾਰ ਰਾਗੀ ਸਿੰਘਾਂ ਨੇ ਕੀਰਤਨ ਕੀਤਾ ਕੀਰਤਨ ਕੀਤਾ ਹੈ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਕੀਰਤਨ ਕਰਦਿਆਂ ਹਾਰਦਿਸ ਕਰਦਿਆਂ ਸੇਵਾ ਕਰਦਿਆਂ ਅਨੇਕ ਪ੍ਰਕਾਰ ਦੀਆਂ ਗਲਤੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਜਾਣ ਅਤੇ ਸੁੱਖੀ ਮਾਤਰਨਾ ਅੱਗੇ ਵਾਲੇ ਸੁੱਖ ਪੱਖ ਕੀਰਤਨ ਕਰਨ ਦੇ ਬਲ ਬਖਸ਼ਣ ਕਾਰਜ ਹੈ ਜੋ ਸੇਵਾਦਾਰਾਂ ਨੂੰ ਸੇਵਾ ਕਰਨ ਦੇ ਬਲ ਬਖਸ਼ਣ ਪੀੜੀ ਅਵਤਾਰ ਕਰੋ ਹਰ ਸਥਾਨ ਦਾ ਨਿਵਾਸ ਕਰਨਾ ਅਤੇ ਦੀਆਂ ਜੂਨਾਂ ਤੋਂ ਬਚਾ ਕੇ ਰੱਖਣਾ ਅਤੇ ਕਰਨਾ ਜੋੜੀ ਛੱਡਣਾ ਅਤੇ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਦੇ ਪਰਿਵਾਰ ਨੂੰ ਭਾਵਨਾ ਦਾ ਫਲ ਦੱਸਣਾ ਸਤਨਾਮ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀਓ ਸੂਰਠ ਮਹਲਾ ਨਵਾਂ ਸਾਚੀ ਦੀ ਧਾਰ ਸਗਲ ਜਗਤ ਹੈ ਜੈਸੇ ਸੁਪਨਾ ਜਿਨ ਸਤ ਲਗਤ ਨਵਾਰ ਬੀਬੀ ਜੀ ਦੇ ਜੀਵਨ ਦੇ ਬਾਰੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਵੀ ਕੋਈ ਭੁੱਲ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਉਮਰ ਦੇ 20 ਸਾਲ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜਾਣ ਤੱਕ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਪਿਆਰ ਲਿਆ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਜੀਵਨ ਬੜਾ ਸੱਚਾ ਸੁੱਚਾ ਪਵਿੱਤਰ ਅਤੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਲਈ ਸੀ। ਜੇ ਉਹ ਜੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਮਾਂ ਦੇ ਰੂਪ ਵਿੱਚ ਵੇਖੀਏ ਤਾਂ ਉਹ ਇਹ ਵਿਲੱਖਣ ਤੌਰ ਤੇ ਇੱਕ ਵਿਲੱਖਣ ਮਾਂ ਸਨ। ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਪਰਿਵਾਰ ਤੋਂ ਭਾਵ ਸਰਦਾਰ ਸੂਰਜ ਸਿੰਘ ਤੋਂ ਮਾਤਾ ਦੇਸ ਕੌਰ ਤੋਂ ਸੰਸਕਾਰ ਮਿਲੇ ਸਨ ਉਹੀ ਸੰਸਕਾਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਦਿੱਤੇ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਸੰਸਕਾਰਾਂ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਸਰਦਾਰ ਅਜੈ ਸਿੰਘ ਸਰ ਅਭੈ ਸਿੰਘ ਸਰਦਾਰ ਅਤਹਿ ਸਿੰਘ ਭੈਣ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਕੌਰ ਤੇ ਭੈਣ ਕੁਲਵਿੰਦਰ ਕੌਰ ਜਿੱਥੇ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਇਹ ਰਹੇ ਹਨ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਸੰਸਕਾਰਾਂ ਨੂੰ ਹੋਰ ਵਧਾਇਆ ਹੈ। ਸਰ ਅਭੈ ਸਿੰਘ ਅੱਜ ਵੀ ਲੋਕ ਸੇਵਾ ਦੇ ਅਰਪਣ ਹਨ, ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਸੇਵਾ ਚ ਰੁੱਝੇ ਹੋਏ ਹਨ। ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬੀਜੀ ਨੇ ਆਪਣੇ ਜੀਵਨ ਨੂੰ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਅਰਪਣ ਕੀਤਾ ਸੀ ਉਹ ਵੀ ਅੱਜ ਉਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਕਰ ਰਹੇ ਹਨ। ਸਰਦਾਰ ਅਤਹਿ ਸਿੰਘ ਜੀ ਜੋ ਕਿ ਇੱਕ ਲੇਖਕ ਵੀ ਹਨ, ਕਲਾਕਾਰ ਵੀ ਹਨ ਤੇ ਇੱਕ ਗਿਆਨ ਦਾਨ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਪ੍ਰੋਫੈਸਰ ਵੀ ਰਹੇ ਹਨ, ਕਲਾਕਾਰ ਵੀ ਹਨ। ਇਸ ਛੋਟੇ ਜਿਹੇ ਪਿੰਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉੱਠ ਕੇ ਇੰਨੇ ਉੱਚੇ ਸਥਾਨ ਤੇ ਜਾਣਾ ਇਹ ਮਾਤਾ ਜੀ ਦਾ ਦਿੱਤਾ ਹੋਇਆ ਸੰਸਕਾਰ ਸਨ, ਉਹ ਗੁਣ ਸਨ ਜਿਹੜੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜੀਵਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾ ਦਿੱਤੇ ਸਨ। ਬੀਜੀ ਦੇ ਇੱਕੋ ਇੱਕ ਮਕਸਦ, ਇੱਕੋ ਇੱਕ ਟੀਚਾ, ਇੱਕੋ ਇੱਕ ਜੁੜਨ ਦੀ ਆਸ਼ਾ ਸੀ ਉਹ ਇਹ ਸੀ ਕਿ ਲੜਕੀਆਂ ਨੂੰ ਸਿੱਖਿਆ ਦੇਣਾ। ਪ੍ਰੋਫੈਸਰ ਅਤਹਿ ਸਿੰਘ ਜੀ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨਾਲ ਸਾਡਾ ਸੰਬੰਧ 1975 ਤੋਂ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਇਸ ਪਰਿਵਾਰ ਨਾਲ ਵੀ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਆਪਣੀ ਰਿਟਾਇਰਮੈਂਟ ਤੋਂ 1 ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਸਿਰਫ ਤੇ ਸਿਰਫ ਮਾਤਾ ਜੀ ਦੀ ਸਾਂਭ ਸੰਭਾਲ ਵਾਸਤੇ ਔਰ ਆਪਣੀਆਂ ਜੜਾਂ ਨਾਲ ਜੁੜਨ ਵਾਸਤੇ ਹੀ ਇਹ ਫੈਸਲਾ ਕਰਕੇ ਇਸ ਘਰ ਵਿੱਚ ਆਏ ਸੀਗੇ ਕਿ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਮਾਤਾ ਜੀ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕਰਨੀ। ਬੜੇ ਬੜੇ ਅਦੀਬ, ਬੜੇ ਸਾਹਿਤਕਾਰ, ਬੜੀਆਂ ਮਹਾਨ ਸ਼ਖਸੀਅਤਾਂ ਇਸ ਮੌਕੇ ਤੇ ਪਹੁੰਚੀਆਂ ਨੇ ਔਰ ਇਸ ਮੌਕੇ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਗੁਰਬਖਸ਼ ਸਿੰਘ ਪ੍ਰੀਤਲੜੀ ਜੀ ਦਾ ਉਹ ਲੇਖ ਜਿਹੜਾ ਅੱਜ ਵੀ ਯਾਦ ਆਉਂਦਾ ਕਿ ਕਰਮਾਂ ਭਾਗਾਂ ਵਾਲੀਆਂ ਹਕੂਮਾਵਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੇ
जीवड़े की मां पखा झलिया हो गए, उन्होंने बिस्तरे के खुद वट कटे हो, आप सेवा की हो, मावं इस संसार को जाने बावजूद भी अमर आकाशा में बैठिया अपने धियां और पुत्रां दे अपने परिवार के उखड़ पैले पैणियां के उपर मना कोई फुल बरसा के उन्होंने रावान नूं हमेशा ही पदरा करदियां रहिंदियां ने, उन्होंने आंच नहीं होण दिंदियां। साडे नाना जी सरदार सूरत सिंह कहरो उन्होंने गुरु पुत्र ये तीन धियां सन, उन्होंने इन्नी वधिया इन्हां पंजां नूं विद्या दित्ती कि पंजे दे पंजे ही कमाऊ सन। जिस तरह वीर जी ने हुणे दस्या है कि इत्थे उन्होंने आके स्कूल चलाया, पढ़ाया, पिंड नूं उच्चा कीता। मेरे तो पहला दो तीन सारे ने माता जी बारे बहुत कुछ दस्या, उन्होंने बारे होर कुछ दसना कि सूरज नूं दीवा दिवाउण दी मतलब होगा जिमें जगदा दीवा होर दीव्या तो दीवे नो दे सकता है, उस तरह माता जी ने एक दीवे तो अनेक दीवे बारे अपना ज्ञान वंडिया जो देशों विदेशों में जिसकी सुगंधी अजे भी फैल रही है, ये सारे सुन चुके। मैं कुछ दिन हुए 11-12 तरीक न कैंप तो विदा होकर माता जी के दर्शन करना आया, तो वह चेता मैं अजे नहीं भूलता। जिंदगी पहली बार उन्होंने मिलया डैथ बैड से पे हुए भी इन्नी चढ़ती कला हुए सन कि उन्होंने चेहरे से कोई शिकवा कोई जित नहीं। मैं जो पिछल जात बन जावा तो बहुत समा लग जाएगा, पर मेरे अपने 50 साल के साहित्यक जीवन जिन्हों घर जिन्हों थावान जिन्हों संस्थावान मेरी शख्सियत पूरा कोई रंगत आती रही, उन्होंने पिंड बुरज के बुरज नथू के का प्रोफेसर तय सिंह का परिवार सब तो वड्डी मैं कह सकता कि इन्हां साडे भरावां की मां इन्हां भैणां की साडियां दी दोवां दी मां ते है ही सी, पर मैं कह सकता कि वह तय सिंह होरां करके समुचे पंजाबी साहित की मां भी मैं कह सकता माता अवतार कौर। और मैनू राह विच दोस्त आ रहे सन पुछ रहे सन कि तुसीं पहलां भी बुरज नथू के आए जे, मैं कह यार मेरा नाल ही पिंड जौड़ा आया ते मैनू नहीं पता कि मैं अपने पिंड किन्नी बार गया अपनी हयाती विच, पर मैं बहुत ज्यादा साल एक दौर हुंदा साहित्यकार की जिंदगी विच जदों साडे गलां विच झोड़े हुंदे आ, साहित्यकारी हुंदी आ, मोहब्बतां हुंदियां, सज्जना हुंदी आ, ते उन्हां दा दौर विच साडा अक्सर बुरज नथू के आउणा हुंदा सी। असी अतै दे उत्ते चुबारे च बैठदे सां, साहित्यकारां दी महफल लगदी सी, कई बार नूं लगदा कि पूरी अजकल उन्हें साहित सभा दे विच भी बंदे कट्ठे नहीं हुंदे जिन्ने उस घर विच हो जांदे सी, ते साडे लई रोटियां पकदियां सी। और मैनू नहीं पता कि सारियां मावां वैसे जिस तरह करदियां ने, पर बीबी अवतार कौर ने कभी मत्थे वट नहीं सी पाया भई ये किन्ने आ गए ने, किन्ने चले गए ने, की बन रहा है। और सारे ही इथों एक खास तरह की मुहब्बत नाल आउंदे सी और दोनी मुहब्बत नाल भर के इथों जांदे सी। माता का प्यार, माता की गोद अनेक जी, असी ये कह रही है कि इस माता के प्यार तो कोई सीखना है तो अंदर सिंह की माता जी, माता जी अवतार को वाकया ही काबिल तारीफ शब्दावली नहीं मेरे पास के अल्फाज के विच मैं जो उन्होंने कुरने पाए हैं उन्होंने बारे में दस सका। मैं विशेष तौर पर एक बेनती जरूर करांगा जो भी मेरिया भैन बच्चिया इतने पहुंचिया हैं कि माता जी की शख्सियत तो असि एक उदाहरण लीए कि किस प्रकार के नाम उन्होंने सच्ची श्रद्धांजलि होगी। एक बच्ची के रूप में कैरो परिवार का जो सम्मान उन्होंने किया, एक भैन के रूप में जो फर्ज निभाए, एक पत्नी के रूप में, एक मां के रूप में और एक बहुत अच्छे इंसान के रूप में वो अपने आप में मिसाल है। मैं एक गल जी महसूस की है कि बुआ जी एक ऐसी खिच सी, एक ऐसा खरा सी, एक ऐसा प्यार सी
एक वो इतने बड़े प्रेरणा के स्वरूप सन, उन्हां ने गल करनी, उन्हां ने प्यार देना, जो शब्द उन्हां दे मुंह चो उचारण बनने, वो एक गल करने वाले का एक टीचा बन जाते सन। अज जो उन्हां दे अपने जीवन दे विच जिस ढंग का सिख्या का पसार किया, जिस ढंग दे नाल उन्हां ने इस समाज दे विच एक चेतना पैदा की, एक सिख्या संबंधी जो सिख्या का उन्हां ने फैला किया है, उस वास्ते मैं तक कि सारे ही आप ऋणी है। भगत सिंह की किताब लिखी है बहुत विद्वान न, जिस घर कोई धार्मिक किताब नहीं होंगी उस घर नो बैरियर मिशन के पाप वास्ते कोई बैरियर नहीं होंगे, कोई रोक नहीं होंगी, उसे पाप हम पर जिस घर गुरु ग्रंथ साहब की मानता हो, गुरु ग्रंथ साहब जी पढ़ने वाले होने चलन वाले हो, उन्हों जीवन का कई आदर्श बन जाता। जिस तरह मैं फतेह वीर जी ने दसिया कि उन्होंने कहें सादा जीवन से, मैं इन ही पासा कि उन्होंने सिखी दे समझ जीवन लिखा कान्य चिंत सी उस वेले ग्रह कुड़िया को लड़ गया सी, उन्होंने कोई पर्दा नहीं किया। ऐसे मैं लगता है कि उन्होंने पिता जी ने उन्होंने सिखी पूरी समझा दी सी सिख बीबिया की रहत कि होनी चाहिए। जो तीन सारे गुरु साहब जी को विद्या प्राप्त कर लो, ये सारे कारपोट की जोत नजर आती है, सब मैं जोत जोत खस होगी, किसते चान सब मैं चान हो, ना कोई वैरी नहीं बजाना, सभी संख्या को बनाया उन्होंने जीवन के सच आचार आप ही चल रहा है, उन्होंने सारा समाज ही अपना नजर आता है, गरीब परिवार के बच्चे ज्यादा अपने लगते हैं। सब तो ज्यादा वाली वधिया दान जो है वह विद्या का है, और इस परिवार के कड़ी बख्शिश है कि विद्या का दान लोगों को दिता, सारे ही तकरीबन भैन भरा जन उस विद्या के खेतर के कम कर रहे हैं, और नेक के मानता के नाम कर रहे हैं। यह कई गुण ने यह गुरु ग्रंथ साहब के पढ़ने वाले मातावान मेरे आप ही आ जाते थे, उन्होंने जीवन चाल तो अगे उन्होंने बच्चे आप ही सीख लेंगे। गुरु अर्जन देव जी ने महान कृपा की साढ़े सिखा के जो उन्होंने गुरु ग्रंथ साहब ने रचना की, और उस तो बाद सिखा तो बिहार जाने जिन्होंने इन्हों तो सिक्ख्या लैके जीवन के कुर्बानी करनी सीखी, सेवा बिना त्याग तो नहीं हो सकता। जे माता जी सारे मीठा बोलते सी खुला लंगर चलता सी तो त्याग तो बिना नहीं हो सकता सारा कुछ, तो त्याग गुरबाणी को बिना कोई सिखा नहीं सकता। तो इस करके साढ़े सब के घर के गुरु ग्रंथ साहब जी का प्रकाश हो तो बहुत चंगी गल है, तो बाणी जरूर पढ़ी जाए सहज पाठ वास्ते, दरबार पंथियां जगह है शब्द अर्थ पुथियां वह सब के घर हो सकता ने, बाणी पढ़ी जाए विचारी जाए तो उस उत्ते चलिया जाए। भगत पूर्ण सिंह जी की गल ना करा तो मेरी गल अधूरी रह जाती है। यह सारिया सिख्यावान भगत पूर्ण सिंह जी ने वखरे वखरे धर्मां तो लिया, वखरे वखरे धर्म के फिलासफर पढ़े, और उन्होंने सारे धर्मां दी चंगियां गल्लां अपना लिया। सब तो वध वह अपने जीवन के सहिब ग्रंथ साहब जी को मानता दिंदे सी कि उन्होंने बाणी ने ही मैनू जो सेवा करना सेवा का संकल्प होया, सारे के बिना भेदभाव तो सेवा करनी सिखाई, और यह जो अभी गुरबाणी अपने हिरदे चार सुते सिद्ध यही गुण आ जाते हैं इंसान के, और भगत पूर्ण सिंह जी बहुत विलखण शख्सियत सन जेडे के पंजा दिन उत्ते सारी गुरता उपास हुई, वह कबीर पंचो झूठते ना ही पिंते ना ही परम पर, बहुत सारिया गलां ने बहुत सारा साहित लैके आईया मैं बहुत पै जो पढ़ना हो, भगत जी ने मैसेज सुने
जरा 60 साल तो पहला इन्वायरमेंट की गल करते तो जी अब तो मैं पता लगे कि बाबा जी सेवा कर रहे हैं बहुत सारे रुख लाए उन्होंने जो जरा सिखाया कि जरा सारे संसार में वाला पा गया माता जी ने अपना योगदान पाया असं उन्होंने याद असं भी फर्क करिए कि असं इस समाज को वधिया बनाने वास्ते अपना पूरा योगदान दाखो वाहेगुरू जी का खालसा वाहेगुरू जी। पिछले बहुत सारिया गल्ला अपने इतने दसियां गल्ला आप महाराज जी ने विद्या का संसार इतने शुरू किया साढ़े पिंड कोई विद्या का मिराज नहीं सी ये हाई बीजी अवतार कौर जी का ही दिन है तो मैं बहुत आईया संगत का जो बुलारे ने इतने प्रचार किया है उन्होंने समूह नगर वासियों वालों समूह पंचायत वालों अति धनवादी हाँ वाहेगुरू जी का खालसा वाहेगुरू जी की बीजी अवतार कौर जिन्होंने पिंड के लोग सत्कार जो बीजी कहते हैं बीजी तो शब्द बीजी बने इस सत्कार है उन्हों का जो पिंड उन्होंने काम किया उन्होंने सत्कार है जी दसवाल आप गुरु साहबान को लेना है वह कहीं भी अपनी तनखाह अपनी पेंशन के दसवंध स्कूल और गुरुद्वारा दया करते अक्सर दया कर फै सिंह जी होना लिखी हुई कविता जिड़ी कि 2000 साल के लिखी थी ट्रिब्यून अखबार के भी छपी सी वह कहन का हुक्म होया मां के बारे लिखी हुई कविता जिड़ी कि मावा भी तुर जाना एक दिन बुढ़िया चेरिया होके तुपा तिया भी दर जाना चुप चाप रो धोके कौन तपू हूं मोह राह पुत्रां दा वेड़े विच खलोके कौन मंगू हूं सुख बच्चों की रब के सामने होके रब जे सहारा मांगा धरती जेडा होगा रबों ही मिलता मांगा निग मांगन का मौका ममता का रुख हरिया भरिया गूढ़ी गूढ़ी शां धुप्पा सह के छां करती है उसका ना ही मां जिस तरह दसा गया कि माता की सेवा करी माता की सेवा तुसीं कीती है मैनू ऐ लगता कि गुरजां दी बीजी तो मैं तो दूरों आया संस्कार से आया फिर चला गया फिर मैं भोग से आया तो मैनू इंज लगता कि यह तुहाडा दुख है गुरजां दी बुरज निवासियों का उन्होंने बीजी का जिम्मे मैं तुम हौसला देन थोड़े दुख के शरीक होना है मैं थोड़ा धनवादी असल जिस गलो हाँ तुसा सानू अपनाया है मेरे बीजी नू तुसा बहुत आदर मान दिता बहुत प्यार दिता है और उन्होंने बलबूते सानू मैं सब तो पहला पिंडों बार गया जो आके मैं दसदा मैं कौन है किवें हाँ तो यही बिना अच्छा अच्छा है बीजी का पुत है बीजी का पुत करके मेनु प्यार मिलता गुलाब का एक फुल हुंदा है राई जो भी नेड़े उहदी लंघदा है उसनू दसना नहीं पैंदा कि मैं गुलाब हां इसे प्रकार माता अवतार कौर जी सन जिन्हां नू दसना नहीं पैंदा वह अपनी मिसाल आप ने आना भी धन है रहना भी धन है जाना भी धन है जिस दिन आए से उस दिन भी धन संसार दे विच रह के हर कोई अपने धियां पुत्रां बारे सोचता है मेरे पुत्र दी इन्नी जमीन जायदाद बन जावे जां मेरा पुत्र इन्नी विद्या हासिल करे पर धन सन माता अवतार कौर जी जिन्हां ने अपने पुत्रां दे नाल दूजां नूं पुत्रां नूं भी बनदा प्रेम दिता इसलिए यही बेनती है कि यही शब्दा दे फुल आपां वी वध तों वध विद्या हासिल करिए ये सारे शब्द जो संत बाबा आतम सिंह जी गुरसागर मस्तुआना साहब तों वरुस आए मौजूदा महापुरुष संत बाबा तरलोक सिंह जी वल्लों है खिमा दे जाजकां बोलदियां अनेक गलतियां हो जांदियां गज के आखो जी वाहिगुरू जी का खालसा वाहिगुरू जी की फतह।